माय डियर फ्रेंड, दोस्तों खेतों की देसी लाइफ, प्रकृति के बीच बिल्कुल नेचुरल, ना कोई वैसी देसी साउंड, बिल्कुल प्रकृति की साउंड और पक्षियों की चहचहाट। दो पल जिंदगी की नेचर के प्रतिकूल, बिल्कुल प्योर पवित्र देसी नेचर लाइफ। आई फील बहुत अच्छी लगी सर, नेचर के लाइफ आनंद ही आ जाए जीवन में। बस बारिश हो कमी से तापमान बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो नेचर की लाइफ और अच्छी हो जाए। अगर बारिश हो जाए तो चार चांद के 100 चांद लाग जाए पूरा, बहुत भयंकर तरीके, बिल्कुल पवित्र प्योर देसी लाइफ, नेचर लाइफ बहुत ही अच्छी।